हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल ऑफिशियल न्यूज़ में। यहाँ पर एक बहुत बड़ी खबर आ रही है आप सभी लोगों के लिए। CCRAS का एग्ज़ाम जिन्होंने दिया था उनके लिए बहुत बड़ी खबर है। जिनका भी एग्ज़ाम हुआ था 1 अगस्त 2021 को LDC और UDC पोस्ट के लिए, उनके रिजल्ट तो काफ़ी समय पहले आ चुके थे, किंतु मेरिट लिस्ट और कट ऑफ जारी कर दिया गया है। उसकी सूची आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, कट ऑफ है LDC के लिए जनरल का 86 नंबर, ये OBC का 84, SC का 80, ST का 74, EWS का 84। बाकी और भी देख सकते हैं आप, LDC का है। और सभी की प्रोविज़नल मेरिट लिस्ट भी जारी कर दी गई है, जिसमें आप सभी के नाम होंगे। रोल नंबर के हिसाब से इसमें सर्च किया जाएगा। इन सभी PDF की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जय हिंद।